हेलो दोस्तों, आर्किटेक्चर में आपका स्वागत है। मेरा नाम है किशोर और आज मैं आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो में मैं एक सैमसंग टीवी का पिक्चर फोल्ड के बारे में बताऊँगा। ठीक है, तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिए ताकि पूरा वीडियो आपको समझ में आ जाए। ठीक है दोस्तों, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिए। ठीक है, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर मेरे चैनल में आप नया हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए था और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए। ठीक है, ताकि जल्द से जल्द मेरा नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। नोटिफिकेशन बोले तो जो वीडियो मैं नया वीडियो में डालता हूं रेगुलर, उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी से पहुंच जाए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने टीवी को खोल दिया है। ठीक है, अभी इस बोर्ड को हम बाहर निकालेंगे। इसके लिए इसका जो जैक है, जैसे ये हो गया स्पीकर का लाइन, इसको खोल लेना पड़ेगा। खोल दिए। और ये नीचे से एक नेगेटिव का लाइन लगा हुआ है, ग्राउंड, इसको भी खोल दिए। इसके बाद इसका मेन लाइन और डीगोजिंग कोयल को निकालना पड़ेगा। ये वाला है डीगोजिंग। निकाल दिया दोस्तों। अभी ये हो गया आपका एसी का लाइन, इसको हम रहने देते हैं, इसमें एसी सप्लाई देंगे। ठीक है, अब इसका वोल्टेज चेक करेंगे। मान लीजिए कलर फॉल्ट होगा तो दोस्तों आपको सबसे पहले चेक करना पड़ेगा यहाँ ये जो पिक्चर ट्यूब का बेस है, इसमें आपको वोल्टेज सही तरीके से आ रहा है या नहीं, उसको देखना पड़ेगा। ठीक है, इसमें 4-5 टाइप का वोल्टेज आता है, वो मैं आपको चेक करके बताऊंगा। 180 वोल्टेज मिलेगा, 4 वोल्टेज का एक हीटर वोल्टेज मिलेगा, एसी वोल्टेज। ठीक है, और बाकी सब जैसे कि रेड ग्रीन ब्लू, उसका भी वोल्टेज एक एक करके मिलेगा, उसको भी मैं चेक करके बताऊंगा। ठीक है, तो चलिए अभी टीवी को ऑन करते हैं। दोस्तों, टीवी को मैंने ऑन कर दिया है, टीवी पे लाइन आ गया है। अभी देखिए ये मेरा मल्टीमीटर है। अभी मैं इसका वोल्टेज, बेस का जो वोल्टेज, यहाँ का वोल्टेज चेक करूँगा। आप थोड़ा मल्टीमीटर में ध्यान दीजिए। ठीक है, मैं इसको टेढ़ा कर कैमरा को ऐसा करके दिखाता हूँ। कोशिश करता हूँ दिखाने में ताकि वोल्टेज आपको समझ में आ जाए। ठीक है, देखिए यहाँ पे डाला है। यहाँ पे देखिए 1 से 1-2 वोल्टेज दिखा रहा है, मतलब वोल्टेज सही है। और 180 का वोल्टेज मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए 180 वोल्टेज सही है। ठीक है, अभी देखते हैं पिक्चर ट्यूब का जो बेस है, उसमें RGB जो 3 कलर निकलता है, रेड ग्रीन ब्लू, वो RGB का वोल्टेज चेक करते हैं। अगर सही है तो मान लीजिए पिक्चर ट्यूब सही है, पिक्चर भी सही रहेगा। इसमें देखिए कोई वोल्टेज नहीं है, इसमें 120 वोल्टेज, ये हो गया आपका ग्रीन का। ठीक है, इसमें देखिए दोस्तों 85 वोल्टेज, ये हो गया ब्लू का। ठीक है, ये दोस्तों रेड का, इसमें थोड़ा सा पावर यही है, रेड, ये एक है रेड, ये ग्रीन और ये ब्लू। ठीक है दोस्तों, ये तीनों वोल्टेज सेम होना चाहिए। यहाँ पे 3 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, यहाँ पे देखिए 1 2 3, इसका बीच में वो सेम वोल्टेज आएगा।
देखिए यहाँ पे मैंने टच किया बीच में, इसके बीच में मल्टीमीटर पे देखिए 128 वोल्टेज दिखा रहा है। अभी दूसरा का मैं बीच में टच करूँगा, यहाँ पर मल्टीमीटर में देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ये वाला ट्रांजिस्टर नहीं है दोस्तों, दूसरा होगा कहीं पे, देख लेते हैं और कहाँ पे है। हाँ ये है, ये वाला है। और इस यहाँ पे और एक ट्रांजिस्टर है, यहाँ पे देखते हैं ये वाला एक है। ठीक है, ऐसा 3 ट्रांजिस्टर मिलेगा आपको, जिसमें उसका जो कलेक्टर पे वोल्टेज 180 दिखेगा। ठीक है, इस तरह से आपको चेक करना है। और यहाँ पे एक एसी वोल्टेज मिलेगा, 4 वोल्टेज, जो हीटर वोल्टेज, इसको पिक्चर ट्यूब जो यहाँ पर रेड कलर का जलता है वो, उसको जलाने के लिए। ठीक है दोस्तों, अभी यहाँ का तो सप्लाई सही है, मतलब पिक्चर ठीक आना चाहिए। ठीक है, फिर से एक बार दिखा दे रहा हूँ, रेड ग्रीन और ब्लू RGB का वोल्टेज आपको किस तरह से चेक करना है। यहाँ पे देखिए ये पिक्चर ट्यूब का बेस है, यहाँ पे मैंने प्रोब को लगाया, पॉजिटिव को, और नेगेटिव को मैंने पहले से ग्राउंड करके रखा है उधर। अभी मल्टीमीटर में देखिए 114 वोल्टेज, दूसरा ग्रीन पे लगाया अभी यहाँ पे देखिए 85 वोल्टेज सही है। उसके बाद मैंने ब्लू पे लगाया, देखिए 122 वोल्टेज। ठीक है दोस्तों, मतलब इसका सप्लाई सही है। और दूसरा कारण से आपको पिक्चर में खराबी आएगा, अगर ये सॉकेट, मतलब यहाँ का वोल्टेज सही है फिर भी आपका पिक्चर में कलर का फॉल्ट है, तो अब यहाँ पे जो सॉकेट लगा हुआ है यहाँ पे राउंड कलर का, उसको आपको चेंज करना पड़ेगा, चेंज करके नया डालना पड़ेगा, उसके बाद फिर से लगाना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, और दूसरा टाइप का कलर का फॉल्ट आता है जो स्क्रीन के ऊपर रेड, ब्लू और ग्रीन तीनों कलर दिखता है। उसके लिए आपको यहाँ का जो डिगोजिंग कोयल है यहाँ पर, ये वाला, उसको आपको मल्टीमीटर से चेक करना पड़ेगा कहीं शॉर्टेज है या नहीं, मतलब ख़राब है या नहीं। एक मिनट दोस्तों, टीवी को बंद करके लेता हूँ। ठीक है, ये डिगोजिंग कोयल को आप मल्टीमीटर से शॉर्ट करके देखिए, अगर बी पाया जाए तो समझ लीजिए कि सही है। चेक करके दिखाता हूँ। एक प्रोब यहाँ पर डालिए, दूसरा ये देखिए बी पाया जा रहा है, इसका मतलब ये डिगोजिंग कोयल भी सही है। और एक फॉल्ट आता है कलर का, मान लो डिगोजिंग कोयल सही है फिर भी कलर का फॉल्ट है, तो इसमें आपको यहाँ पे एक PTC दिखेगा, इस टाइप का PTC लगा हुआ है वहाँ पे, ये देखिए PTC ये है। ठीक है, उसको आपको चेंज करना पड़ेगा, उसकी जगह पे ये देखिए यहाँ पे 3 लेग का है, ये 2 लेग का भी होता है। ठीक है, कोई भी लग जाएगा, 2 लेग का चाहे लगाओ या फिर 3 लेग का, आपके पास जो भी है उसको वो आप वहाँ पे डाल सकते हैं। इसके अंदर ख़राब होगा तो इसके अंदर आवाज़ आएगा झन झन करके। ठीक है, तो उसको आप चेंज करने से आपका कलर ठीक हो सकता है। ठीक है, और तीसरा फॉल्ट जो है आपका यहाँ पर जो कनेक्शन है इसका वोल्टेज चेक करना पड़ेगा। मान लो यहाँ पर वोल्टेज नहीं आ रहा है, 180 वोल्टेज नहीं आ रहा है, 4 वोल्टेज नहीं आ रहा है, या फिर रेड ग्रीन ब्लू का वोल्टेज नहीं आ रहा है, तो उसके लिए आपको इस बोर्ड का सप्लाई जहाँ से आ रहा है वहाँ पे चेक करना पड़ेगा। और वहाँ पे अगर सप्लाई सही नहीं है तो अभी आपको पूरा बोर्ड चेक करना पड़ेगा, पावर सप्लाई से लेके आउटपुट सप्लाई सब कुछ चेक करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आप कलर फॉल्ट को ठीक कर सकते हैं घर पे। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।